अस्सलाम रहमतुल्लाह। आज तारीख़ 12 अक्टूबर 2024। हम एक बड़े गांव में आए हैं, जिस गांव की एक पुअर फैमिली। और ये आप देख सकते हैं, ये शख्स जो बूढ़ा है और इसकी नज़र बिल्कुल नहीं है, इसका कमाने वाला कोई नहीं। और इनके बच्चे हैं, इनकी फैमिली है और ये इनके घर की पोजीशन है। इसके लिए अपील की जाती है और ये इनकी चारपाई है, ये आप देख सकते हैं। तमाम पुअर फैमिली इनके लिए घर की अपील की जाती है। हमारे मेम्बरान तौफीक भाई, सिस्टर सादिया, सिस्टर आलिया और जवेर अहमद, आप लोगों की मार्फत से इन लोगों इस फैमिली के लिए, पुअर फैमिली के लिए, स्पॉन्सर पुअर फैमिली के लिए घर की अपील की जाती है। जज़ाकल्लाह।